हेलो कस्टमर मैडम। जी सर बोलिए। मैडम आप हमें जा बताओ, आप हमसे शादी कर रही के नहीं? नहीं तो हम धना के पेड़े पे फांसी लगा के मर रहे। देखिए सर, मैं आपसे शादी नहीं कर सकती। काहे नहीं कह सकत? आपको क्या दिक्कत है? सर आप समझने की कोशिश कीजिए, मेरी शादी हो चुकी है, मेरे 2 बच्चे भी हैं, मैं आपसे शादी नहीं कर सकती, मेरे ऊपर जिम्मेदारियां हैं। मैडम आपकी जिम्मेदारी हम उठा लें, हम आपको खर्चा उठा लें, आपके बाल बच्चन को खर्चा उठा लें, और तो और हम आपके पति को भी खर्चा उठा लें, बस आप तो शादी के लाले हाँ कर दो। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।